the right. Next. This is exactly what the spring because the spring is pulled down in turn the spring exerts when you are going to weight an object आपने स्प्रिंग बैलेंस देखा होगा स्प्रिंग बैलेंस पे आप जब ऑब्जेक्ट को हैंग करते हो तो ऑब्जेक्ट का खुद का वेट होता है जिसकी वजह से स्प्रिंग बैलेंस फुल होता है so you are applying a force on a spring at that time the spring applies the force on that object and that you are going to measure इसको उसका वेट बोलते हैं अगर ये दोनों फोर्स इक्वल एंड ऑपोजिट हो गए तो रिजल्टेंट फोर्स कितना हो जाएगा जीरो एंड दैट इज कॉल्ड एक मिनट This is the condition that we have discussed in chapter 5 about the non-inertial frame of reference में last case. याद है कि जिसमें एक्सेलरेशन लगता है अगर ऑब्जेक्ट को फ्री फॉल करवा दिया इफ द लिफ्ट जिसका केबल आपने ब्रेक कर दिया है द लिफ्ट विल हैव द फ्रीली फॉलिंग मोशन ऑब्जेक्ट होगा उसको खुद को एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी लगेगा दैट इज इन डाउनवर्ड डायरेक्शन लिफ्ट इज फॉलिंग फ्रीली विथ एन एक्सेलरेशन जी इन डाउनवर्ड डायरेक्शन स्यूडो एक्सेलरेशन विल बी इन ऑपोजिट डायरेक्शन तो रिजल्टेंट वेट हो जाएगा mg minus g दैट इज दैट्स कॉल्ड अ वेटलेसनेस वही बता रहा है कि आप वो स्प्रिंग बैलेंस से वेट तभी मेजर कर सकते हो व्हेन द स्प्रिंग बैलेंस इज हैंग टू समथिंग सीलिंग સાથે એને હેંગ કરી રાખો then you put a object and then the spring get pull and you will get the weight अगर वहां से उसको सस्पेंड नहीं किया उसको छोड़ दो वहां पे तो वो भी फ्रीली फॉलिंग मोशन करेगा तो उसके साथ ऑब्जेक्ट भी फ्रीली फॉलिंग मोशन करेगा और ये जो अभी हमने डिस्कस किया द रिजल्टेंट वेट बिकम्स mg minus g that is that condition is called weightlessness. The spring is not dead and does not exert any upward force on object since will down its acceleration due to gravity. Underline कीजिएगा the spring will not exert any force on an object which is falling under the gravity. The reading recorded in the spring balance is 0 since the spring is not dead. The object or a human being he or she not feel there is no अपवर्ड फोर्स तो लागू जो है ना पहले वो अपवर्ड फोर्स कौन लगा के रखता था because you suspended it to a ceiling or something that upward force is acting but now you allow it to freely fall so as you allow it to freely fall then no upward force is acting that means that the weight cannot be affected हम वो weight effect नहीं कर पाएंगे इसलिए उसको फिर weightlessness बोलते हैं अंडरलाइन कीजिएगा ये 1 मार्क में आपको पूछ सकते हैं व्हाट इज द फिनोमिनन ऑफ वेटलेसनेस सो व्हेन ऑब्जेक्ट इज इन अ फ्री फॉल इट्स वेट बिकम्स जीरो एंड दिस फिनोमिनन इज कॉल्ड सर satellite around the earth every part and parcel of the satellite has an acceleration towards the center of the earth which is exactly the value of the acceleration due to gravity at that position सैटेलाइट में जब ऑब्जेक्ट जाता है तो आप ऐसा बोलते हैं कि वो स्पेस में चला जाता है तो दैट बिकम्स फ्री टू द ग्रेविटी बट ओरिजिनली वहां पे ऐसा होता है कि सैटेलाइट जितना अर्थ के सेंटर पे फोर्स लगाता है उतना ही अर्थ सैटेलाइट पे फोर्स लगाता है तो द रिजल्टेंट ऑफ दिस टू फोर्स बिकम्स जीरो दैट मींस द सैटेलाइट हैज हैविंग वेटलेसनेस इसलिए उसके अंदर अगर जब आप रहते हो तो आपका भी कुछ वेट नहीं होता है यू आर फ्री टू मूव इसलिए आपने कभी फोटो देखा हो तो वो जो साइंटिस्ट वगैरह जाते हैं हाँ तो वो तो हवा में तैरते हैं ऐसा कुछ दिखता है बिकॉज वहां पे वेट नहीं होता यस gravity for us defines the vertical direction for them there are no vertical directions all directions are the same getting with this in short जब आपका वेट नहीं होगा in some condition when you are in a freely falling object you're having a weightless and that phenomenon is called weightlessness are you clear with this then we'll start with chapter 9
Anything else which is remaining in this chapter? Any MCQ, any exercise question, any example? Nothing? Then we can start with chapter 9. सर ओम भाई आप कुछ पूछ रहे थे? सर बोलो. સર એટલે હા, સર તમે hello. પેલું કીધું ને કે when object is in free fall then weight is considered to be zero. Considered to be zero नहीं હોય જ zero. હોય zero પણ એવું કેવી રીતે થઈ જાય એટલે g એકદમ zero થઈ જાય એવું કેવી રીતે થઈ જાય તો એ ચેપ્ટર 5 માં આપણે ભણ્યા હતા. સર એમાં g એને થોડી નોન zero ઇનર્શિયલ થઈ ફ્રેમ ઓફ રેફરન્સ કહેવાય. સ્યુડો ફોર્સ લાગે, ઓરિજિનલ એક્સેલરેશન ની અપવર્ડ ડાયરેક્શન માં ઓબ્જેક્ટ ફ્રીલી ફોલિંગ કરતું હોય તો ઓરિજિનલ ફોર્સ mg એ ડાઉનવર્ડ ડાયરેક્શન માં સ્યુડો હા, તો ફોર્સ પેલું bmg minus mg. અપવર્ડ ડાયરેક્શન તો mg minus mg that is zero and that's why it's called weightlessness. હા સર ખબર પડી ગઈ. ઓકે બોલો યશભાઈ. સર બોલો. અગર કોઈ બે ઓબ્જેક્ટ્સ હોય તો એ લોકોનો માસ ઇક્વલ હોય અને વચ્ચે ત્રીજો ઓબ્જેક્ટ હોય તો બંને સેમ ओ એક્શન. भाई ओ वी आर टॉकिंग अबाउट अ सिस्टम का वेटलेसनेस तो ऑब्जेक्ट का वेटलेसनेस. એટલે સર ઓબ્જેક્ટનો જ. हाँ तो પછી એમાં ત્રણ ઓબ્જેક્ટ કયા? ના સર એટલે હું ગણતો નથી તો પણ પછી આખો કન્સેપ્ટ બદલી નાખીશ અને જેટલું આ લોકો સમજ્યા છે ને એ બી ભૂલાઈ જશે. તું બે ઓબ્જેક્ટ ની વચ્ચે ત્રીજું ઓબ્જેક્ટ રાખે તો એમાં પછી એક ઓબ્જેક્ટ ની વાત કરી છે કયા આવું? એટલે ના સર હું થર્ડ વાળો ઓબ્જેક્ટ છે ને એની વાત કરું છું. આ બોલ શું કે છે? એટલે સર તો એમાં એના ઉપર જે છે ઇક્વલ સાઇડ્સ થી મતલબ બંને સાઇડ થી ઇક્વલ ગ્રેવિટેશનલ ફોર્સ લાગશે તો એ કેસમાં વેટલેસનેસ ગણાય એની. वेट આપણે કોનું ગણીએ? वेट की डेफिनेशन શું है भाई? वेट का डेफिनेशन क्या होता है? हाँ वो ग्रेविटी कौन mg लगाता है? तो हम वहां पे ग्रेविटेशनल फोर्स किसका कंसीडर करते हैं? तो वेटलेसनेस कंसीडर करना है तो किसका ग्रेविटेशनल फोर्स कंसीडर? आर यू गेटिंग विद दिस? यस भाई. હા સર. ओके चलिए. We start with the ninth chapter. That means the second part of your textbook. Now you understand. We will starting with before starting. Basically, this book contains the chapters which you people have never studied. This is something new for you because gravitation है, ये motion in straight line है, डायमेंशन वगैरह वो सब आपने कहीं पे देखा होगा पहले. इसके आगे भी 9th 10th स्टैंडर्ड में बराबर. बाकी का जो आपने 9th स्टैंडर्ड 10th स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेटिज्म वो 12th में आएगा बराबर. तो this chapter contains basically 9 to 15 chapter. 9 is mechanics of solid जो अभी हम स्टार्ट करेंगे. 10th is fluid mechanics. बस को कोई mechanics fluid का होगा. 11 12 and 13 are containing of thermodynamics and the એટલે ત્રણેય combine થઈને એક thermodynamic ની branch થઈ જાય. 14 is oscillation and 15 is waves બરાબર. You people have studied in chemistry in any object has three states of matter, three phases of matter: solid, even the fourth is also there. इसको प्लाज्मा बोलते हैं और अभी तो फिफ्थ भी फाइंड हुआ है बोस कन्वेंशन. हाँ तो बट वो हम बात नहीं करेंगे. हम बेसिक थ्री जो अभी हमें पता है उसकी हम बात करते हैं. सॉलिड, लिक्विड्स एंड दे आर क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ देयर इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस. जब सॉलिड बनता है तो वो क्लोजली पैक्ड होता है, मतलब उसके एटम्स या मॉलिक्यूल्स के बीच में ज्यादा डिस्टेंस नहीं होता. कंपैरेटिवली एंगस्ट्रॉम की रेंज में आता है इंटर एटॉमिक डिस्टेंस. इसकी वजह से उनके बीच में जो फोर्स लगता है वो इंटरमॉलिक्यूलर या इंटर एटॉमिक फोर्स वो मैक्सिमम होता है, जिसकी वजह से वो बॉन्ड इतना स्ट्रांग हो जाता है कि आपको एक स्ट्रक्चर सॉलिड मिल जाता है. उसको ब्रेक करना है तो आपको ये फोर्स रिमूव करना पड़ेगा, ये फोर्स न्यूट्रलाइज करना पड़ेगा. such high force by which they are bounded, so you need a greater force. એટલે solid ને generally melt કરતા કે બીજા shape માં convert કરતા time લાગે. They are closely packed, classified with minimum intermolecular distance and maximum intermolecular force. Getting with this? जिसका प्रॉपर्टी हम ये चैप्टर में पढ़ेंगे. उसके बाद जो सेकंड स्टेट ऑफ मैटर आता है उसको बोलते हैं लिक्विड या फ्लूइड. एनीथिंग व्हिच कैन फ्लो इज फ्लूइड. तो ये लिक्विड आएगा. उसमें आप देखो कि इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस होता है सॉलिड से ज्यादा होता है और फोर्स होता है सॉलिड से कम होता है. इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स कम हो जाता है. दैट्स व्हाई दे आर नॉट क्लोजली पैक्ड. बट व्हेन यू pour that liquid into
any shape, that liquid take the shape of that container, because उनका फोर्स इतना ज्यादा नहीं होता है, इजीली आप उसको थोड़ा सा चेंज कर सकते हो, जो सॉलिड में नहीं कर सकते. एंड द लास्ट वन इज द थर्ड कैटेगरी, दैट इज कॉल्ड अ गैसियस फेज. बराबर. गैसियस फेज में आपने ऐसा देखा है कि इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस सबसे ज्यादा होता है. एक एटम और दूसरे एटम, या एक मॉलिक्यूल या दूसरे मॉलिक्यूल के बीच में जो डिस्टेंस होता है वो मैक्सिमम होता है, और जो फोर्स होता है वो, इसलिए दे कैन इवेपोरेट, दे कैन चेंज द फेज इजी. ये 3 फेजेस आपने देखे. ये चैप्टर में हम पढ़ेंगे मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड, मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेट ऑफ मैटर है उसका प्रॉपर्टी. इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर है फ्लूइड मैकेनिक्स, मतलब इसमें हम लिक्विड का प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे. और 11, 12 एंड 13 थर्मोडायनामिक्स, उसमें काइनेटिक थियरी ऑफ गैसेस भी आएगा, जिसमें हम गैसेस का प्रॉपर्टी पढ़ेंगे. बराबर. શું છે સર મોબાઈલ છે તો શું કરે? નહીં જા. સર પછી આનાથી પ્રમોશન સીધું બહાર જ છે, અને એ 5 દિવસ માટે સીધું નહીં બેસાતું. પોતે તો હેરાન થાય છે, બીજાને બી કરે છે. રોજ કહેવાનું તને ટાઈમ પાસ કરવા આવે છે. We are everywhere to control you, huh? So make it easy, in which we can control you. We becomes ours, then it will become difficult for you. हाँ, yes, बोलिए भाई, क्या पूछ रहे? સર આ થર્મોડાયનેમિક્સમાં પેલું તમે કાઇનેટિક થિયરી ઓફ ગેસીસ કીધું, તો મતલબ જે કેમિસ્ટ્રીમાં થર્મોડાયનેમિક્સ તો એમાં સાઇન કન્વેન્શનમાં પ્રોબ્લેમ ના આવે, મતલબ આવશે આવશે ભાઈ. એ સાઇન કન્વેન્શન નું અત્યારે તો મેં ખાલી એવું સમજાવું છું કે we will study the property of gases in thermodynamics. એના સાઇન કન્વેન્શન આવશે અને એને કેમિસ્ટ્રી સાથે શું રિલેશન છે એવું ત્યારે આવશે ત્યારે સમજાય. હમણાં છોડો ને. बराबर. एंड 14, 15 तो डिस्क्रीट चैप्टर है, ऑसिलेशन और वेव, उसका तो कोई रिश्ता है ही नहीं. बोलिए सर. आप પેલું 14 ને 15 ચેપ્ટર પેલું એકોસ્ટિક્સ માં કરે છે કે આપણે એને ડિવાઇડ? એકોસ્ટિક માં 15 લેવાય, 14 ને બી થોડોક પાર્ટ લેવાય, વધારે ના લેવાય. ओके सर. बराबर. चलिए नेक्स्ट, हम ये स्टेट्स ऑफ मैटर, इसमें हम सॉलिड पे आ गए, तो जिसमें इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस सबसे कम होता है और इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स सबसे ज्यादा. बराबर. दे क्लासिफाइड एज सॉलिड. अभी उसका एक दूसरा प्रॉपर्टी भी होता है कि सॉलिड है, इसको आप स्ट्रेच करो, डिपेंडिंग ऑन इट्स स्ट्रेंथ, वो अपना प्रॉपर्टी ऐसा है कि वो अपने आप अपना जो शेप होता है उसको वापस रिगेन कर लेता है. ये प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं? इलास्टिसिटी. इलास्टिसिटी. और जो रिगेन नहीं कर पाए ऐसे सॉलिड को रिजिडिटी. प्लास्टिसिटी. इनइलास्टिसिटी એવું ના કહેવાય, रिजिडिटी. એને પ્લાસ્ટિસિટી કહેવાય. प्लास्टिसिटी, प्लास्टिक. प्लास्टिक इज अ मटेरियल कि जिसको अगर आप एक बार फोर्स लगा दोगे और उसका शेप चेंज कर दोगे, फिर वो वापस अपने शेप में नहीं आ सकता, बट है तो सॉलिड ही वो भी. देन द नेक्स्ट थिंग इज दैट अ फोर्स, आपने ये बात किया, जो इसका शेप डिफॉर्म करता है, इसको क्या बोलते हैं? डिफॉर्मिंग ये फोर्स. सब डिफॉर्मिंग फोर्स बोलते हैं. आपने ये चैप्टर 6 में पढ़ा होगा ये सब. बराबर. और जो फोर्स उसको अपने शेप में वापस लाता है, रिस्टोरिंग फोर्स. ફોર્મિંગ उसको रिस्टोरिंग फोर्स बोलते हैं. ये भी आपने पढ़ा होगा. बराबर. तो सर जो यस. सर सॉलिड में रिस्टोरिंग फोर्स का प्रॉपर्टी सबसे ज्यादा होता है, दैट इज मोर इलास्टिक. वो अपना शेप अपने ज्यादा अच्छी तरीके से रीगेन कर पाएगा. जिसमें ये रिस्टोरिंग फोर्स होगा ही नहीं, दैट क्लासिफाइड एज प्लास्टिक. એનો શેપ વાપસ આવે જ નહીં. છે સોલિડ પણ એનો શેપ પાછો રિગેન ના થાય. So we will write first the definition of this elasticity and plasticity. Mechanics of solid.
મિકેનિકલ નહીં, મિકેનિક્સ એમાં એસ આવે છે એટલે આપણે મિકેનિક્સ લખવું છે. સર કંઈક લખવાનું છે. હા, ફર્સ્ટ વી આર રાઇટિંગ ધ ડેફિનેશન ઓફ ઇલાસ્ટિસિટી. સર ભાઈ એક ડેફિનેશન લગાવી દો, કોઈ તું પૂછજે. હા, लिखा મારે इलास्टिसिटी. हाँ पूछो यशभाई. સર ડાઉટ નથી, ખાલી એટલું બોલતો કે હમ. આનું પેલું તમે મતલબ પેમ્પલેટ શેર નહીં કર્યું એમ વોટ્સએપ પર. ટેમ્પલેટ એટલે સર આનું પેમ્પલેટ નોટ્સ, notes નોટ્સ ની ની વાત વાત કરે કરે. છે. હા હા તો સર નોટ્સ હું કરી આપું છું. કરી આપું, मળી जैसे आज आज સુધી મળી જશે. चलिए, इलास्टिसिटी की हम बात कर रहे थे. मैं डेफिनेशन लिखवा रहा हूं. इट्स अ प्रॉपर्टी of a solid due to which it tends to regain its original shape and size after removal of applied ब्रैकेट में लिखना डिफॉर्मिंग ब्रैकेट क्लोज फोर्स. बराबर. इलास्टिसिटी ऐसा एक प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से सॉलिड अपना खुद का जो शेप और साइज है वो वापस लाने का ट्राई करता है आफ्टर दैट फोर्स इज रिमूव. जब आपने अप्लाइड या डिफॉर्मिंग फोर्स रिमूव कर दिया, अप्लाइड करके ही रखा है तो फिर वो प्रॉपर्टी वापस नहीं आएगा वो अपने शेप में. पहले वो रिमूव करना पड़ेगा फिर आएगा. नेक्स्ट, सच मटीरियल्स है नीचे એના પછી નેક્સ્ટ પોઈન્ટ છે. સચ મટીરિયલ્સ આર કોલ્ડ elastic material. which phase has maximum લખવાનું નથી. which phase has maximum elasticity? solids. કે જેનો શેપ વાપસ લઈ શકે ને. ગેસીસ માં તો તમે જેમાં નાખવાનો એવો શેપ લઈ લેવાનું છે. લિક્વિડ માં બી એવું છે. they are not having the elasticity property. હોય જ નહીં એમાં તો इनफैक्ट. इसलिए मैंने जब इलास्टिक मटेरियल का आपको लिखा है तो उसको लिखा है कि इट्स अ प्रॉपर्टी ऑफ जो ना प्रॉपर्टी सॉलिड का है वो ये. बराबर. नीचे लिखिए प्लास्टिसिटी. It's a property of solid due to which it cannot regain its original shape and size after the removal of applied ब्रैकेट में लिखना डिफॉर्मिंग force. to the removal of applied or deforming force. इसके नीचे लिखेंगे नेक्स्ट पॉइंट. such materials are called plastic material. बराबर.
अभी मैं बात करता हूं ऐसा कि आपके पास जो सॉलिड है इसमें अगर x है वो डिस्प्लेसमेंट है, इतना डिस्प्लेसमेंट आपने उसके एटम्स का या मॉलिक्यूल्स का करवाया है। मेरे को दो फोर्स की जानकारी ली है कि एक फोर्स जिसने ये डिस्प्लेसमेंट करवाया, एक फोर्स जो उसको अपने ओरिजिनल शेप में उसको वापस लेके आएगा। द फोर्स विच चेंजेस इट्स शेप बिकॉज ऑफ दिस डिस्प्लेसमेंट, इसको क्या बोलते हैं जिसका नाम लिखा आपने? Deforming Deforming. force. डिफॉर्मिंग। डिफॉर्मिंग फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? कितना डिस्प्लेसमेंट करवाया इसने? x. तो डिफॉर्मिंग फोर्स इज F is directly proportional to, ये किसने बताया था? कौन से साइंटिस्ट ने बताया था ये? हुक। दिस इज हुक्स लॉ। ओ ठीक है। एंड if you want to remove this proportionality sign you should have to put a constant. स्प्रिंग constant कौन कांस्टेंट, बोलते हैं? फोर्स कांस्टेंट ऑफ स्प्रिंग। स्मॉल के। हाँ, force constant, or so that F Small becomes k. equal to, रिड्यूस इलास्टिसिटी। kx। Kx. और इससे उल्टा ये फोर्स को जो अपोज Restoring करे या force. ये फोर्स जब आप Proportional उसको to रिमूव minus कर of दो, जितना डिस्प्लेसमेंट होता है उसका वापस Minus जीरो करने का kx. ट्राई करते हैं, वो फोर्स को हम क्या बोलते हैं? Restoring force. इसलिए रिस्टोरिंग फोर्स हो Negative जाएगा F है। इज इक्वल टू Minus माइनस kx. kx। माइनस के एक्स। तो रिस्टोरिंग होता है तो माइनस आता है, मैग्नीट्यूड तो दोनों का सेम। જેટલું ડિફોર્મ કરો એટલું જ રિસ્ટોર કરો, એનાથી વધારે તો ના કરે ને, બરાબર? ये हिट भाई को मैं पीछे से आगे लेके आया हूं तो इनका शेप अभी इतना डिफॉर्म हो गया है बिकॉज ऑफ दिस डिस्प्लेसमेंट एक्स। अभी इनके अंदर एक प्रॉपर्टी होगी कि नहीं मेरे को ऐसा नहीं करना चाहिए, सर हर बार मेरे को बोलते हैं, तो वो प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं? वो फोर्स को रिस्टोरिंग, वो Stability. प्रॉपर्टी को क्या बोलते Elasticity. हैं? इलास्टिसिटी। तो फिर वो वहां पे वापस जाने का ट्राई करेंगे, दैट्स व्हाई इट टेंड्स टू टेक इट्स ओरिजिनल शेप बैक। सच मटेरियल कॉल्ड। पर अगर उनमें Elastic ऐसा नहीं material. होगा कि अभी चलेगा, सब तो रोज बोलते हैं, वो अपना तो ओरिजिनल उनसे शेप बाहर। वापस लाने का ट्राई, प्लास्टिक मटेरियल। तो ऐसे मटेरियल को बोलते Elasticity। हैं क्योंकि उसमें रिस्टोरिंग फोर्स जैसा कुछ होता, नहीं है। मतलब उसमें सेल्फ रिस्पेक्ट जैसा कुछ होता नहीं है। बाय दैट द सॉलिड मटेरियल इज क्लासिफाइड। ये लिख लीजिए फिर मैं आपको बताऊं। Sir. अलग कौन? सर ये एग्जांपल ઓ સર हाँ बोलो। સર આપણે કોઈ બલૂન લઈએ ને જેમાં પાણી ભર્યું હોય તો એને આપણે થોડા આમ દબાઈએ તો એ પણ એમાં પણ ઇલાસ્ટિસિટી તો એટલે એ ઇલાસ્ટિસિટી જ લાગી કહેવાય એમાં પણ अगर ये ना ओरिजिनल शेप पर पाछू आवे तो એને इलास्टिसिटी लागे नहीं, ला इलास्टिसिटी प्रॉपर्टी હોય। અરે સર ઇલાસ્ટિસિટી જ કહેવાય ફિનોમિનન અંદર જે हाँ ये લાગે। फिनोमिनन नहीं, इलास्टिसिटी કહેવાય એ બરાબર। હા સર પણ અંદર એ તો પાણી છે સર અંદર તો એટલે પાણી હોય તો પણ એને પાણીને તે રાખ્યું છે એમાં એ બલૂનમાં બલૂન કયું? રબર સોલિડ એટલે રબર કયું મટીરિયલ? સોલિડ મટીરિયલ। હા સર વસ્તુ પાણીને લગાડે છે કે રબરને લગાડે છે? સર રબર है। हाँ ओम भाई ऐसा पूछ रहे हैं कि एक बलून है हमारे पास, वो बलून में अगर हमने पानी फिल कर दिया फिर उसको प्रेशर लगाते हैं, फोर्स लगाते हैं, तो उसका अपना शेप चेंज करता है, और जो वो फोर्स रिमूव कर देते हो तो अपने ओरिजिनल शेप में वापस आ जाता है। तो सर आपने तो ऐसा बोला कि भाई वो जो इलास्टिसिटी का प्रॉपर्टी होता है वो ज्यादातर कौन से मटेरियल्स में होता है? तो वहां पे तो पानी भरा है, तो पानी किस में भरा है? बलून किसका बना होता है? फोर्स तो आप सॉलिड पे ही लगा रहे हो ना, रबर इज सॉलिड, तो रबर इज सॉलिड तो आप फोर्स तो सॉलिड पे ही लगा रहे हो ना, इसलिए तो उसका प्रॉपर्टी होता है। डू एग्री विथ मी? चलिए अभी इतना हो गया तो ये चैप्टर आपके लिए सेटअप हो गया है। अभी हम आगे इसका प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे। Which are the properties that you are going to study? First लिखिए आप strain, strain, S-T-R-A-I-N, strain। S-T-R-A-I-N, strain। એમાં નહીં મળે। force by area। properties of solid ની એટલા જનરલ, આ બધી હવે solid નું આખા ચેપ્ટર માં solid જ ચાલશે। I'm talking about strain।
इसको डिनोट किया जाता है ये सिंबल से, डू यू नो? इट इज सर इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स નો સિમ્બોલ एप्सिलॉन કહેવાય એને, एप्सिलॉन। एप्सिलॉन। ऐसा आपने इलेक्ट्रिक फोर्स में पढ़ा होगा, चैप्टर 1 में कूलम्स लॉ में हमने करवा होगा, एप्सिलॉन 0 ऐसा कुछ पढ़ा होगा कि नहीं आया था? ના हमने સર पढ़ाया था शायद, कोई बात। हाँ, तो पहले लिखिए इसका डेफिनेशन स्ट्रेन का। EPSILLON, एप्सिलॉन। EPSI, हाँ, L I અને O ની વચ્ચે આવે ને એટલે ડબલ થઈ જાય ને, ગ્રામર એવું કે સર ठीक है। वो सिंबल का नाम एप्सिलॉन है, प्रॉपर्टी स्ट्रेन है। लिखिए इसका डेफिनेशन, इट इज चेंज इन एरिया, डायमेंशन, it is change in dimension to the original dimension। इसका फॉर्मूला क्या हो गया? एप्सिलॉन दैट्स स्ट्रेन इज इक्वल टू चेंज इन डायमेंशन टू दी ओरिजिनल डायमेंशन। ठीक है। अगर मैं आपको पूछता हूं कि इसका यूनिट क्या होगा, तो इट इज डायमेंशन अपॉन डायमेंशन, यूनिटलेस क्वांटिटी, M0 L0 T0 यूनिटलेस डायमेंशनलेस क्वांटिटी। unitless and dimensionless quantity। Getting with this? सर गेटिंग। sir getting with this Okay। डायमेंशन कितने टाइप के होते हैं सर? 3 3 वन डायमेंशन में क्या होता है? लेंथ, वन डायमेंशन में लेंथ होता है, टू डायमेंशन में लेंथ एंड Area। ब्रेथ, प्लेन थ्री डायमेंशन में वॉल्यूम ब्रेथ, हाइट। हमने बोला कि स्ट्रेन इज चेंज इन डायमेंशन टू द ओरिजिनल डायमेंशन। आप मेरे को बोल रहे हो कि डायमेंशन 3 टाइप के होते हैं, वन डायमेंशन में लेंथ होता है, टू डायमेंशन में यहाँ पे हम उसको शेप बोलेंगे, और 3 डायमेंशन में स्पेस वॉल्यूम। तो फिर जो आपको स्ट्रेन मिलेंगे वो Object। भी 3 टाइप के मिलेंगे। एक लेंथ का स्ट्रेन, मतलब चेंज इन लेंथ टू द डायमेंशन ओरिजिनल नाम लेंथ, लेंथ कर देवाना। फिर एक चेंज इन चेंज एरिया इन अपॉन शेप टू ओरिजिनल द एरिया। ओरिजिनल, अपॉन ये एरिया। थोड़ी हो चेंज इन शेप टू ओरिजिनल शेप। अपने पास एक स्क्वायर है, या उसका शेप हमने बदला और वो कोई जनरल शेप में आ गया, तो उसका नाम नहीं बता सकते, तो उसका कुछ अलग फॉर्मूला होता है, मैं बताऊंगा। देन थर्ड, चेंज इन वॉल्यूम अपॉन change in ओरिजिनल volume वॉल्यूम। upon original तो volume इसके 3 टाइप। फर्स्ट, आप अभी लिखोगे नहीं, अभी आप देखोगे, मैं आपको टाइम दूंगा। दिस इज कॉल्ड लॉन्जिट्यूडिनल स्ट्रेन। लॉन्जिट्यूडिनल स्ट्रेन इसलिए क्योंकि दिट इज वन डायमेंशन, और वन डायमेंशन में आता है क्या हमारे पास? लेंथ। स्ट्रेन का सिंबल तो एप्सिलॉन ही है, लेकिन ये जो एप्सिलॉन है ये स्ट्रेन है दैट इज करस्पॉन्डिंग टू लेंथ है, इसलिए इसको एप्सिलॉन एल बोलेंगे। हमने स्ट्रेन का फॉर्मूला क्या लिखा था? यहाँ पे कौन सा डायमेंशन चेंज हो रहा है? तो इट इज डेल्टा एल अपॉन एल। डेल्टा एल इज कॉल्ड चेंज इन टू दी dimension लेंथ, न्यूमरेटर में भी लेंथ आया, डिनोमिनेटर में भी लेंथ आया, लेंथ बाय लेंथ, इसलिए इसका Zero। यूनिट और डायमेंशन फॉर्मूला नहीं M0 होता है। ये तो हमने M0 पहले ही L0 डिस्कस किया। T0। सर ये कैसे होता है? अभी चेंज इन लेंथ की अगर आप बात करो तो वो दो तरीके से होता है। अगर लेंथ इंक्रीज होता है तो भी उसको चेंज इन लेंथ बोलते हैं, और अगर लेंथ डिक्रीज होता है तो भी उसको आप चेंज इन लेंथ बोलते हैं। बराबर है। सपोज से फॉर दैट इफ आई एम हैविंग अ रोड ऑफ लेंथ LF L, माइनस LI। इसका लेंथ ओरिजिनल लेंथ L है। If it tends to apply the force in this direction, the second thing is that हर एक फोर्स लेंथ इंक्रीज नहीं कर सकता है। ये वाला फोर्स है, उसने आपको ये
दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, मतलब ये जो रोड है उसका लेंथ ये इंक्रीज इंक्रीज करेगा, टेंसाइल मतलब लेंथ चेंज हुआ। तो फिर फाइनली आपको ऐसा मिलेगा, इसका कंडीशन ऐसा हो जाएगा, ये तो ओरिजिनल लेंथ था L प्लस इतना लेंथ इंक्रीज हो गया, इसको मैंने बोल दिया, तो डेल्टा नाउ एल, इस टोटल लेंथ बिकम्स L प्लस। डेल्टा तो एल इसके लिए अगर मैं स्ट्रेन डिफाइन करूंगा, इट इज डेल्टा L बाय, एल बट हियर L डेल्टा L इज इंक्रीज इन लेंथ। कौन सा लेंथ? इंक्रीज इन इंक्रीज लेंथ, इन लेंथ लेंथ इंक्रीज हुआ है, मतलब लेंथ चेंज हुआ है, सो इट्स अ टाइप ऑफ लॉन्जिट्यूडिनल स्ट्रेन, बट इट्स अ टाइप ऑफ लॉन्जिट्यूडिनल स्ट्रेन इन व्हिच द लेंथ इज, इसलिए इंक्रीजिंग, इसको बोलते हैं टेंसाइल स्ट्रेन। So tensile strain is type of a longitudinal strain only, but it's that type in which the length is इंक्रीजिंग બીજો રસ્તો શું લેન્થ શું થાય? डिक्रीज सपोज हमारे पास Compressive यही रोड है, strain. हमने जो फोर्स अप्लाई किया था उसको हम चेंज कर देते हैं डायरेक्शन। Say for that, if now I'm applying force in this direction, so instead of increasing length, now it will be डिक्रीज्ड बराबर। तो जो पहले लेंथ L था, अभी वो एल माइनस डेल्टा एल एल, माइनस डेल्टा एल L माइनस डेल्टा L, जो ओरिजिनल था उससे थोड़ा कम हो जाएगा, बराबर है। So now this length becomes L बराबर। minus, डेल्टा एल, so यहाँ डेल्टा पे L। जो एप्सिलॉन L आएगा, फॉर्मूला तो डेल्टा L बाय L ही लेकिन अभी ये Compression। डेल्टा L को बोलेंगे हम, डिक्रीज इन लेंथ, if it is in decrease in Compressive length, so strain। that type of strain is called a longitudinal strain, लेकिन उसका नाम हो जाएगा फिर compressive strain। तो लेंथ इंक्रीज होता है तो टेंसाइल, लेंथ डिक्रीज होता है तो कॉम्प्रेस, now what I want to say is that, what to explain you is that कि हर एक फोर्स होता है वो लेंथ चेंज नहीं कर सकता है। सपोज ये मेरे पास सिलेंडर है, आई एम हैविंग दिस सिलेंडर, बराबर, इसका ये क्रॉस सेक्शन शेप कैसा है? सर्कल है, सर्कुलर। सर्क्युलर If I want this length to be increased, I have to apply the force in this direction. हमारी फिंगर देखाય છે ને, એ ડાયરેક્શન માં ફોર્સ છે અને બહાર ફોર્સ લગાવો આવી રીતે, then it is टेंसाइल स्ट्रेन, लेंथ इंक्रीज होगा। इसको ऐसे अंदर फोर्स लगाऊंगा ये डायरेक्शन में, तो इसका कंप्रेसिव स्ट्रेन। तो ये फोर्स का भी एक कैरेक्टरिस्टिक होना चाहिए जो लेंथ इंक्रीज या डिक्रीज कर सकता है। हर एक फोर्स लेंथ इंक्रीज डिक्रीज नहीं कर सकता। ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कैसा था? सर्कल। मैंने जो फोर्स लगाया वो आप देखो इसके प्लेन से कैसा है? परपेंडिकुलर। सो व्हेन applied force is perpendicular to the given surface, then and then it can increase or decrease the length। मतलब मैं ऐसा बात कर रहा हूं कि ये आपका सर्कुलर रीजन था इसका, बराबर, जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन मिला वो सर्कुलर मिला, और आपने जो फोर्स अप्लाई किया वो ये डायरेक्शन में अप्लाई किया, तब जाके उसने लेंथ इंक्रीज की। या फिर ये केस में आपने यही फोर्स को लेकिन उल्टा अप्लाई किया, मतलब दैट फोर्स मस्ट बी परपेंडिकुलर टू दी, तो ही वो लेंथ इंक्रीज कर सकते। ऐसे फोर्स को टेंसाइल फोर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अगर वो लेंथ इंक्रीज करता हो, और अगर लेंथ डिक्रीज करता हो तो कंप्रेसिव फोर्स बोलते हैं। दैट मस्ट बी परपेंडिकुलर टू दी सरफेस या एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, उसके परपेंडिकुलर होना चाहिए। ये पता चला? चला सर सर સર એટલે જ કીધું ને કે જે ફોર્સ એ સરફેસ ને એરિયા ઓફ ક્રોસ સેક્શન ને પરપેન્ડિક્યુલર હશે, એ જ લેન્થ ઇન્ક્રીઝ કરી શકશે, તો જ લેન્થ Hello. ઇન્ક્રીઝ કરે। બધા કેસમાં તો ના થાય ને। यस नेक्स्ट, सर अगर ये सरफेस का बात करो आप, तो ये वर्टिकल रखा है अभी, बराबर। इसको ये मैंने ब्लू कलर का एक एरो बताया, कैन आई से दैट इट इज परपेंडिकुलर टू द सरफेस। ये इसको बोलते हैं इसका एरिया वेक्टर। શું કહેવાય ને? एरिया वेक्टर फॉर एनी सरफेस इज ऑलवेज परपेंडिकुलर आउटवर्ड। याद રાખવાનું, લખી રાખવાનું, ભૂલવાનું નહીં 12th સુધી ગમે ત્યારે। एरिया वेक्टर फॉर एनी सरफेस इज ऑलवेज परपेंडिकुलर आउटवर्ड। एरिया वेक्टर इज परपेंडिकुलर आउटवर्ड। એનો एरिया મતલબ શું? वेक्टर इज परपेंडिकुलर आउटवर्ड।
अगर कोई सरफेस का आप एरिया फाइंड करते हो और अगर उसका वेक्टर मतलब उसका डायरेक्शन करोगे तो वो डायरेक्शन वो पर्टिकुलर सरफेस से परपेंडिकुलर, तो अगर वो यहाँ पे सरफेस मैंने परपेंडिकुलर दिखाया तो दैट एरिया वेक्टर इज इन अ विच डायरेक्शन, हॉरिजॉन्टल। सपोज मेरे पास एरिया ऐसा होता हॉरिजॉन्टल, देन दिस विल बी द एरिया। गेटिंग विद दिस? तो ये फोर्स को मैंने बताया कि परपेंडिकुलर टू द सरफेस। अगर इसका रिश्ता मैं सर एरिया वेक्टर के साथ बताऊं तो क्या हो जाएगा? दैट फोर्स इज पैरेलल टू પેરેલલ વેક્ટર સરફેસ ને પરપેન્ડિક્યુલર હોવું જોઈએ और એરિયા વેક્ટર ને બે માંથી એક તમે જે બી કો બે જોડે નહીં બોલવાનું સર बराबर है। सच फोर्स अगर लेंथ इंक्रीज करता है तो उसको टेंसाइल फोर्स बोलते हैं, और अगर ये फोर्स उल्टी डायरेक्शन में हो मतलब एरिया वेक्टर एंटी पैरेलल થઈ જાય तो वो लेंथ, तो इसको कंप्रेसिव फोर्स। अभी बोलिए क्या डाउट है आपको? सर हाँ, सर एक एक एरिया पूछ। वेक्टर हेलो सर हाँ हाँ बोलो। સર એરિયા વેક્ટર હોય એનું ડાયરેક્શન પરપેન્ડિક્યુલર હોય અને મેગ્નીટ્યુડ જે સરફેસ નો એરિયા હોય એનાથી ઇક્વલ હોય. એ જ હોય એરિયા તો એ જ લેવાનું, સર્કલ હોય તો એરિયા પાયા જ છે પણ એની ડાયરેક્શન પરપેન્ડિક્યુલર આઉટવર્ડ. યુ રાઇટ ઇટ ડાઉન આફ્ટર સમ ટાઈમ, આઈ વિલ ગિવ યુ ધ ટાઈમ. અને સર સર એટલે કોઈ ઓબ્જેક્ટ એવું હોય કે જે એક બાજુથી એટલે ઇન્ક્રીઝ કરતું હોય લેન્થ ને એક બાજુથી ડિક્રીઝ કરતું હોય તો પછી કયું સ્ટ્રેન કહેવાય? ના એવું ના થાય, એક બાજુથી ઇન્ક્રીઝ કરે. કોઈ મને એવું પૂછે છે કે સર તમે આને આવું ફોર્સ લગાવો કે એક બાજુથી અહીંયા લાગે બહારની બાજુ અને એક બાજુથી અંદર લાગે તો શું થાય? કશું થાય જ ના, લેન્થ વધે બી નહીં ઘટે બી નહીં, તો સ્ટ્રેન જ ક્યાંથી આવે? જેટલું હતું એટલું જ તમે પાછું લઈ લીધું, બરાબર? યસ. સર સર પણ મેગ્નીટ્યુડ ઇક્વલ ના હોય તો ફોર્સ તો પછી જેનું મેગ્નીટ્યુડ વધારે હોય એ થાય. અગર મેગ્નીટ્યુડ વધારે હોય જે તમે ફોર્સ પુલ કરતા હોય તો એની લેન્થ ઇન્ક્રીઝ થાય અને પુશ કરતા હોય એનું મેગ્નીટ્યુડ વધારે હોય હા तो સર પછી ये कंप्रेस થાય। હા यस। नेक्स्ट, कोई ऐसा पूछ रहा है कि ये फोर्स का मैग्नीट्यूड ज्यादा है, यही डायरेक्शन में आपने दूसरा फोर्स लगाया, अगर ये दोनों इक्वल मैग्नीट्यूड के होंगे तो क्या होगा? जितना लगाया उतना ही वापस ले लिया तो फिर लेंथ इंक्रीज नहीं होगा। अगर ये दोनों फोर्स में से ये दोनों फोर्स में से अगर इसका मैग्नीट्यूड ज्यादा है तो लेंथ इंक्रीज होगा, तो आपको कौन सा स्ट्रेन मिलेगा? और अगर इसका मैग्नीट्यूड ज्यादा होगा तो શું થાય? लेंथ डिक्रीज होगा तो फिर वो गेटिंग विद दिस? हाँ बोलिए ओम भाई। હા સર અગર કોઈ સર એમ સિલિન્ડર હોય એને બે સાઈડ થી આમ કમ્પ્રેસ કરીએ આપણે તો સર આમ એની જે રેડિયસ થી જે આમ રેડિયસ હોય એ આમ ઇન્ક્રીઝ થાય એવું થાય? હા એ થાય, હું પછી કહીશ તને રેડિયસ ઇન્ક્રીઝ ડિક્રીઝ માં શું થાય. તું અત્યારે ખાલી આ લેન્થ વાળું કર ને ભાઈ, હા સર ઉતાવળ બહુ છે તમને. સર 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 બરાબર. Okay, good afternoon. There is one announcement for 12th standard bio group, for 11th bio group. 6th December onwards, practicals will be conducted for standard 12. So in that scenario, we want only bio group to come offline. What we expect, I don't insist, I expect on 6th of December and 7th of December, right? Monday and Tuesday to have bio lecture, right? So is it possible, or those who are coming offline, we wish a દિવસ તમે online ના રહો, just be here. Those who are online, we want you to come. So is it possible? Like, મેમ યુ આર નોટ ઓડિબલ. મેમ is there anyone who Audible, is are you not? properly? મેમ અવાજ નહીં આવતો. મેડમ અવાજ બહુ જ ઓછો આવતો હતો, કશું સંભળાયું જ નહીં. હમ Okay. I repeat, for
bio group students, there is one announcement on 6th of December and 7th of December, this Monday and Tuesday. These 2 days, we want you to come offline because there are some chapters that Purva sir will be taking, and in your Kushali madam will be busy with practicals. Okay, and normally Purva sir either takes online or they're offline. Okay, so what we prefer, if most of you, all of you can come, it is preferable. Otherwise, if single student is not ready to come and out of Baroda, then we will do this arrangement of placing the camera and all that we can do. How many of you are there online? Those who are not able to come, they can. Sheetal ma'am will take a note of it. You can mention in the online students. મેડમ એવું પૂછે છે કે how many of from the bio group students who cannot come for the offline classes, but they are not in. Actually, this matter is for only 2 days. And of December and 7th of December, because Kushali madam will be there in the bio lab. So, and again, this thing will continue for next week. Next, for a 6th December onwards, whatever date plus hours offline, the same thing we would expect in the next week also, but the dates will be informed. કયા બે દિવસ પર તમારે આવવાનું થાય. Normally in biology, it happens like online and offline both are conducted separately. Sir, online students are get out who is after station and not able to come, let me know, then I will do this arrangement of placing the mobile phone like this. Physics and chemistry, what we do, the same thing we can do for bio. મેડમે જે ઇન્સ્ટ્રક્શન આપી પેલા ક્લિયર છે? Is there any doubt regarding this? Then you can unmute yourself and you can ask. If anyone want to repeat it, I can repeat it. Is there anyone who is not clear with this? Please સર આ ખાલી બાયો માટે unmute. કરો ને It's like that ki from 6th and 7th December we are starting 12th practical. So on that days, those 2 days, we insist you to come. Bio group student है उनको हम offline आने का insist करते हैं because we want to put our best efforts to teach you. बराबर. तो आप यहाँ पे आओगे तो पूर्वज सर क्या है कि आपका ऑफलाइन क्लास ले सकते हैं क्योंकि at that time खुशहाली मैडम is busy with the practicals of 12th. So we insist you, not force you. So मैडम is asking कि is there anybody who is joining online out of Baroda जो ये 6th और 7th को नहीं आ सकता या कुछ और प्रॉब्लम है तो you can tell us so we can make some other arrangement for you. We will do the same thing that you are doing with physics. In the chat, if there is any who is not willing to come on 6th and 7th. છે ભાઈ એવું કોઈને કઈ છે? પ્લીઝ મેક શ્યોર કે અત્યારે કહી દો જે બી પ્રોબ્લેમ હોય, તમને ખબર ના પડી હોય, બીજું કઈ બી હોય, કોઈ બહાર હોય છે, અનમ્યુટ થઈને કહો. And if it is clear, reply us clear and we are ready. Please confirm it. Don't take it as a phone, but that is not desirable. That is we are discussing. Clear and we are ready. If single student is not ready to come because of genuine reason, I can understand and I will do this arrangement. But it is preferable that you come and it will be good for you all. If there is any doubt, you can mention in the chat. So, Jigan sir and I will reply. છે ભાઈ એવું કોઈ છે જે બહારથી હોય હજી બી કહી દો, અને એવું કોઈ હોય તો we are not insisting you, we are preferring that. We prefer, don't take it as well. Is there anyone? Then I'm taking it positively. We will see you all bio on Monday. Okay. 6th of December and Tuesday. Okay. 6th of December and Tuesday. 6th of December. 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 6th of December.
એવું હોરિઝોન્ટલ વાળું લીધું એમાં હા એટલે એવું થાય એ in this case you have kept this cylinder horizontal એટલે increasing length horizontal માં direction માં થાય તમે આ સિલિન્ડર ને આવી રીતના ઊભું રાખી દો તો પછી increase in length આવી રીતે કરવું સેમ the content remains same only the direction is changing બાકી તું બરાબર સમજે છે સર એક મિનિટ હા એરિયા વેક્ટર ડિક્રીઝિંગ માં ફોર્સ અંદર લગાવવાનું એરિયા વેક્ટર તો એની ડાયરેક્શન ફિક્સ રાખે ફોર્સ લેન્થ ઇન્ક્રીઝ થતું હોય કે ડિક્રીઝ થતું હોય એટલે તમે તમને લખાવો એરિયા વેક્ટર ઇઝ ઓલવેઝ પરપેન્ડિક્યુલર એ લેન્થ ઇન્ક્રીઝ થતું હોય લેન્થ ડિક્રીઝ થાય વોલ્યુમ ઇન્ક્રીઝ થાય ના થાય શેપ ડિક્રીઝ ઇન્ક્રીઝ જે બી હોય એમાં કોઈ ચેન્જ ના થાય એરિયા વેક્ટર ઇઝ ઓલવેઝ પરપેન્ડિક્યુલર આઉટ ગેટિંગ વિથ ધીસ બોલીએ યશભાઈ સર ફોર્સ જે છે એ ખાલી જે પણ મતલબ રોડ હોય મતલબ એને ખાલી 180 ડિગ્રી ઉપર લાગે 90 ડિગ્રી ઉપર લાગી શકે ફોર્સ ભાઈ 90 ને 180 તું પાછા કન્સેપ્ટ નહીં બદલાવ force must be perpendicular to the or must be parallel to that force can change the length બરાબર અગર પેરેલલ હશે તો લેન્થ ઇન્ક્રીઝ કરશે અને એન્ટી પેરેલલ ઊંધું હશે તો લેન્થ બે કેસમાં ફોર્સ સરફેસ ને તો પરપેન્ડિક્યુલર રહે યુ ગેટિંગ વિથ ધીસ why I am telling you this both things કારણ કે કોઈ રેફરન્સ બુક આ યુઝ કરે છે અને કોઈ રેફરન્સ બુક આ યુઝ કરે છે તમે પાછું પેલું કન્ફ્યુઝન ઓફ સ્ટેટમાં ના હોય એટલે મેં બે કહી અદરવાઇઝ તમારી ટેક્સ્ટ બુકે તો પરપેન્ડિક્યુલર ટુ સરફેસ એવું જ કીધું ગેટિંગ વિથ ધીસ સર કેવી રીતના રાખવું ત્યારે એ તો પછી એ ફોર્સ પરપેન્ડિક્યુલર થયું જ નહીં ને ભાઈ અને એવું ફોર્સ તું લગાવ તો પછી એની લેન્થ ના બદલાવે બ્રેથ એટલે એનો શેપ બદલે એ હું કરાવું કે છે એ બરાબર સર બોલીએ સર આ પેલું હાઇડ્રોલિક પ્રેસ જે હોય છે ને એ આ કોમ્પ્રેસિવ સ્ટ્રેન ઉપર કામ કરે એ આવશે વોલ્યુમ માં આવે હાઇડ્રોલિક એટલે વોલ્યુમ થાય હમણાં ના આવે શાંતિ રાખ હા સર અને સર આ ફોર્સ અગર એરિયા વેક્ટર થી પેરેલલ ના હોય તો પછી ઓબ્જેક્ટ ને ના એક્સેલરેશન ના તો મળી જાય પછી એના કમ્પોનેન્ટ લેવા પડે સર તો ભાઈ એનાથી એને એક્સેલરેશન મળીને મોશન બનાવી જાય ઓબ્જેક્ટ ના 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 એવું ના થાય we are talking about a deforming force we are not talking about a force which takes it into motion ઓકે સર સર આ ફોર્સ ના એફ પર વેક્ટર ના આવે हाँ चाले वेक्टर ले तो चाले बट वी आर डिफाइनिंग इट कंप्लीटेड इट हो गया चलिए ये हो गया फर्स्ट टाइप जिसमें आपने वन डायमेंशन मतलब क्या चेंज किया लेंथ चेंज किया बराबर अभी टॉक अबाउट दिस टू डायमेंशन में क्या चेंज होता है एरिया હોય પણ આપણા કેસમાં એને શેપ કેસ બરાબર તો फिर second type of strain which is called shearing strain and a shearing strain કહેવાય shearing that means a concern with a change in shape હવે આનું ફોર્મ્યુલા એવું ના થાય બરાબર it is change in shape to the original shape એવું થોડી ફોર્મ્યુલા હોય we should have some new formula for this so let me derive it पहले आपको ये पता चल गया कि ये shearing strain है वो 2 dimension में आएगा you getting with this I'm talking about the same cylinder which we have taken earlier, but instead of keeping it horizontal, now I am keeping it vertical. इसको मैं vertical रख रहा हूँ.
In earlier case I applied the force which is perpendicular to the, जिसने उसका लेंथ इंक्रीज किया था, इसलिए इसको हमने टेंसाइल फोर्स बोला था और उसको लॉन्जिट्यूडिनल स्ट्रेन के कैटेगरी में डाला। अभी मैं फोर्स का डायरेक्शन बदल रहा हूं। आई एम अप्लाइंग द फोर्स इन दिस डायरेक्शन, बराबर। तो यही सिलेंडर है, इसको आप, ये इसका जो एरिया है उसको यहां से फोर्स लगाओ અહીંથી આ સરફેસ ને પેરેલલ લાગે છે, પહેલા લાગતું હતું એ, હવે પેરેલલ લાગે છે એટલે આનો શેપ શું થશે, ડિસ્ટોર્ટ કરશે, ચેન્જ કરશે, સર્કલ નહીં રહેવા દે, ઇટ વિલ ચેન્જ ઇન ઇટ્સ એન્ડ ધેટ્સ व्हाई इट्स कॉल्ड शेयरिंग। यू आर गेटिंग विद दिस? ये सर्कुलर शेप है, जब आप इसको फोर्स ऐसे लगाओगे पैरेलल डायरेक्शन में सरफेस से, तो जो ये एरिया जो सर्कुलर होगा वो सर्कुलर से चेंज होकर कुछ और हो जाएगा, ओएल हो जाएगा या कोई भी रैंडम शेप आ जाएगा। दैट मींस इट इज चेंजिंग इट, देन इट इज कॉल्ड द शियरिंग स्ट्रेन। पर अब इसका फार्मूला कैसे डिराइव करेंगे, देखिए आप इसको ये डायरेक्शन में फोर्स लगाए तो ये थोड़ा शिफ्ट होकर यहाँ पे आ जाएगा, ऐसा बड़ा हो जाएगा। सपोज दिस इज इट्स फाइनल पोजीशन, इतना इसका डिस्प्लेसमेंट हुआ, बराबर। तो पहले यहाँ पे था ये वाला सरफेस, ये सरफेस शिफ्ट होके यहाँ पे आ गया, से फॉर दैट इट इज x एंड दिस एंगल बाय व्हिच इट इज चेंज इज थीटा। यू गेटिंग विद दिस? इतना હતું વર્ટિકલ હતું, ત્યાંથી શિફ્ટ થઈને આઉટ થઈ ગયું ક્રોસ। આખું તમારે સિલિન્ડર ડ્રો કરવું હોય તો આને ડ્રો કરવાનું, આપણે આખું નથી કરવું, આપણે ખાલી એનો ફોર્મ્યુલા જોઈએ છે। સો કેન વી સે ધેટ ધીસ શિયરિંગ સ્ટ્રેન that is corresponding to the change in shape epsilon s can be written as tan theta, and agar theta बहुत small है then this can be written as tan theta is almost equal to, કેટલો એંગલ ચેન્જ થયો એટલાથી એનું શેપ ચેન્જ થયો, and that change in shape is shearing strain। अब इसको फाइंड करोगे tan theta को, ये राइट एंगल ट्रायंगल बन जाएगा। tan theta is opposite upon of, अपोजिट क्या है कि वो कितना डिस्प्लेस हुआ, अपॉन एडजेसेंट क्या है, दिस कैन बी रिटन एज x by, दैट इज द फॉर्मूला ऑफ शेयरिंग स्ट्रेस, शेयरिंग स्ट्रेन। सॉरी, फॉर्मूला तो हो गया, जैसे हमने पहले कंडीशन डाला था फोर्स का कि फॉर द longitudinal strain force must be perpendicular to the surface, here for the shearing stress force must be parallel to the surface, पैरेलल टू दी सरफेस। इसका एरिया वेक्टर देखोगे तो ऐसे आएगा, हाँ, तो फोर्स मस्ट बी परपेंडिकुलर टू एरिया। पहले खबर पड़ेगी तो इजीली खबर पड़ी जाए बस। गेटिंग विद दिस? you can say that when the force is perpendicular to the area vector or parallel to the surface, such force is called tangential force। શું કહેવાય એને? और shearing force भी कहेवाय, और it is called tangential। वो टाइप में जो फोर्स आया था वो आइदर था टेंसाइल, अगर लेंथ इंक्रीज करता है, डिक्रीज करता है तो यहाँ पे जो फोर्स आया दैट इज पैरेलल टू द सरफेस, इसको बोलते हैं टेंजेंशियल। अभी जो मेरे को कोई पूछ रहा था कि सर आपने फोर्स नहीं पैरेलल अप्लाई किया है, नहीं परपेंडिकुलर, ऐसा क्रॉस सेक्शन है मेरे पास सिलेंडर, सपोज ये मैंने फोर्स ऐसे अप्लाई किया है, देन दिस फोर्स विल हैव टू कंपोनेंट, एक ऐसा कंपोनेंट मिलेगा, एक ऐसा। This component is parallel to the surface. This component changes its length. This component changes its આમાં બે હતા। તો મને પૂછતું હતું ને કે સર એવું થોડી જરૂરી છે કે આઉટ ફોર્સ અપ્લાય કરવાનું, આવું લગાવ્યું, બરાબર। So that component which is perpendicular to the surface will change its length, and the component which is parallel to the surface, tangential to the surface, will change it। You getting with this? ये हो गया 2 डायमेंशन में, जब हमने शेप का चेंज किया। अगर 3 डायमेंशन में होता है तो वॉल्यूम स्ट्रेन। So third, वॉल्यूम स्ट्रेन, it is denoted by epsilon v। epsilon L था तो longitudinal epsilon s है, तो shearing epsilon v है तो it is in 3D because it concerned with the volume। So epsilon v that will be equal to delta v by, delta v stands for change in volume, to the v is volume,
You getting with this? Yes, sir. Sir, Getting. getting. If I'm give you an example, if I'm having a object जिसका डेंसिटी सरफेस पे कुछ है, एयर में रखा है, उसको आप वाटर के सरफेस में इमर्स कर दो तो उसमें जो प्रेशर लगेगा उसकी वजह से हर एक डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, वो उसका वॉल्यूम क्या करेगा, इंक्रीज या Decrease. डिक्रीज, चेंज करेगा इन शॉर्ट। तो वॉल्यूम चेंज हुआ तो करस्पॉन्डिंग जो स्ट्रेन आएगा उसको हम क्या बोलेंगे, स्ट्रेन इज चेंज इन डायमेंशन टू दी ओरिजिनल। वन डायमेंशन में होता है तो इसको बोलते हैं दैट इज लॉन्जिट्यूडिनल स्ट्रेन। लॉन्जिट्यूडिनल स्ट्रेन में अगर लेंथ इंक्रीज होता है तो इसको बोलते हैं, और अगर लेंथ डिक्रीज होता है तो इसको बोलते हैं। For Compressive. length to be increase or decrease, the force must be blank to the surface, Tangential. must be blank to the area, parallel or anti-parallel. Area length વધારવી હોય નહીં લગા. If the it is corresponding to the change in shape, that is called blank strain, shearing strain. Blank force produces the shearing strain. Tangential Tangential. force. Force must be blank to the surface. Force must be blank to the area vector. Perpendicular. What is the formula of shearing strain? Tan theta theta, Tan that is x theta. by L. the change in volume to the original volume is called blank strain. It is corresponding in which dimension? Getting it? સર વચ્ચે વાતો નહીં કરવાની, બોલો. સર તો લગાવે ને, તારે બે બાજુથી લગાવ, તું બે બાજુથી લગાય તો વધારે ચેન્જ થશે। कोई ये बोलता है कि मेरे को फोर्स यहाँ पे भी लगाना है तो यहाँ पे भी लगाना, क्या फर्क? Sir. ઉપરથી બે બાજુથી તો લાગે તો તઈનું તો અહીંયા જ રહે ને ભાઈ। આને મેં આવી રીતે પકડી રાખ્યું છે, એક ફોર્સ આ બાજુ લગાવી દો ને એક આકાશે જવાનું છે। યસ બોલીએ। Sir, આમાં બધી બાજુથી ફોર્સ લાગે તે વોલ્યુમ વાળું ના, આવ્યું બધી બાજુથી ફોર્સ લાગે તો એ વોલ્યુમ સ્ટ્રેન માં આવી જાય ભાઈ। છે વોલ્યુમ વાળામાં જ ને। હા, વોલ્યુમ માં તો બધે જ લાગે। must be perpendicular to the surface। Yes, sir. Sir, अगर हमारे पास ऐसा सरफेस है और इसको मैं ऐसी डायरेक्शन में फोर्स लगाता हूं, देखिए बहुत सारे फोर्स लग रहे हैं। गेटिंग दिस? तो फिर Sir, इसका yes. शेप ऐसा हो जाएगा थोड़े टाइम के बाद। Yes, दिस sir. विल बी डिक्रीजिंग, Decrease. Delta V. and that decrease in volume to the original volume is called, EV. उसमें फोर्स EV. परपेंडिकुलर चाहिए सरफेस से, इसमें पैरेलल चाहिए, इसमें फोर्स हर एक पॉइंट पे लगना चाहिए। बराबर है? Yes, sir. Sir, बोलो। સર આપણને એવું ખબર કેવી રીતે પડે કે ફોર્સ ડિફોર્મ કરશે કે પેલાને ટોર્ક આપી દેશે ઓબ્જેક્ટ, એવું કેવી ખબર? ओ भाई कौन छे? સર વ્રજ। व्रज भाई, अगर फोर्स कोई एंगल पे लगता है थीटा पे तो फिर वो टॉर्क प्रोड्यूस करता है, उसका फॉर्मूला होता है आर वेक्टर क्रॉस एफ वेक्टर। और अगर कोई फोर्स आप ऐसे लगाते हो कि वो फोर्स पैरेलल है तो वो फिर उसको डिफॉर्म करवाएगा। ઓકે સર સર એટલે પરપેન્ડિક્યુલર કે પેરેલલ એવું હોય તો એટલે ડિફોર્મ જ ये કરે, जनरली એવું बॉडी ના में કરી હોય, શકે। रिजिड बॉडी હોય ને એમાં થાય કે જેનો શેપ ડિફોર્મ ના થાય એનું રોટેશનલ મોશન થાય। હા હા સર હા ખબર પડી। સર બોલો। સર મતલબ આ તમે શિયરિંગ સ્ટ્રેન સમજાયું તો પેલાનો જે સર્ક્યુલર ડાયામીટર છે એ સ્ટ્રેચ થશે એવું? ડાયામીટર સ્ટ્રેચ થાય તો પછી ડાયામીટર સ્ટ્રેચ થાય તો એ સર્કલ નું સર્કલ ના રહે, શેપ ચેન્જ થઈ જાય। એટલે સર મતલબ એવું જ કરવાનું હોય ને શિયરિંગ સ્ટ્રેનમાં? એવું કરવાનું છે, ડાયામીટર સ્ટ્રેચ નહીં કરવાનું, ફોર્સ ત્યાં લગાવવાનું। આપણે એવું ના કહેવાય કે ડાયામીટર સ્ટ્રેચ થાય। એટલે સર અગર પુલિંગ ફોર્સ લગાવાય એમ તો એવું ના થાય? શું કરવાય? અગર પુલિંગ ફોર્સ લગાવીએ મતલબ આ સિલિન્ડર ને તો એ રીતે એનું પુલિંગ ડાયામીટર ફોર્સ લગાવીએ તો પછી એની લેન્થ વધે। Sir. Sir. સર शेयरिंग स्ट्रेन में ऐसा होता है कि व्हेन यू अप्लाई अ फोर्स व्हिच इज पैरेलल टू द सरफेस, ये सर्क्युलर एरिया है, આવી રીતે સર્ક્યુલર એરિયા હોય મારી પાસે, અને આ ડાયરેક્શન માંથી ફોર્સ લગાવું તો એનો એરિયા આઉટ હોય, એટલે શેપ ચેન્જ થઈ ગયો। शेप चेंज हुआ तो करस्पॉन्डिंग स्ट्रेन को क्या बोलते हैं? शेयरिंग स्ट्रेन। पहले यहाँ पे था ये सरफेस, अभी शिफ्ट होके यहाँ पे आ गया, कितने एंगल से शिफ्ट हुआ?
तो ये जो थीटा होता है उसको शेयरिंग स्ट्रेन बोलते हैं, इट्स अ मेजर ऑफ शेयरिंग स्ट्रेन। तो ये फाइंड करना है कि तो ये ट्रायंगल कंसीडर कीजिए, tan थीटा इज x बाय सर 1 मिनट ओम भाई, आगे इसमें so point of contact is on the surface मतलब on the center, it's not necessary। आपने कोई ऑब्जेक्ट હોય, सपोज ये डस्टर है मेरे पास, इसका ये क्रॉस सेक्शन देखोगे आप रेक्टेंगल છે, अगर આને આવી રીતે ફોર્સ લગાવીશ તો લોન્જિટ્યુડલ લેન્થ ઇન્ક્રીઝ થશે, અંદર ફોર્સ લગાવીશ બરાબર, આવી રીતે ફોર્સ લગાવીશ તો આ પણ આના સેન્ટર સુધી તો ના જવાય ને આપણાથી, वी कंसीडर इट ऑन अ सेंटर। हाँ શું કહે છે, हाँ सरफेस ऐसा लगना चाहिए, तो इसका एरिया वो मतलब शेप चेंज कर देगा ये। सपोज ये यहाँ पे है तो ये शिफ्ट होके यहाँ पे आ जाएगा, तो इतने एंगल से वो चेंज हुआ, उसको शेयरिंग स्ट्रेन। સર बोलो ओम भाई। સર આ ડેલ્ટા વી પોઝિટિવ હોય એવું થઈએ કે? डेल्टा वी पॉजिटिव भी हो, डेल्टा वी नेगेटिव भी हो। તો સર અગર આપણે જે कोई તમે ऑब्जेक्ट figure- अंदर थी फोर्स लगावતું હોય બહાર, હા આ फोर्स બધા બહારની બાજુ લાગતા હોય તો એનું વોલ્યુમ વધે। હા સર એ જ કહેતો તમે સર બોલો आप મને સર એવું આ પૂછે કોઈ છે, ઓબ્જેક્ટ પહેલેથી इट्स अ गुड डाउट कि सर ऐसा हो सकता है कि ये केस में तो आपने फोर्स अंदर लगाया तो डेल्टा वी कैसा मिलेगा, नेगेटिव मिलेगा ना, क्योंकि वॉल्यूम डिक्रीज होगा। ऐसा हो सकता है कि वो डेल्टा वी पॉजिटिव मिले, हाँ होगा ना। अगर अंदर से कुछ ऑब्जेक्ट का जियोमेट्री ऐसा है कि वो बाहर की बाजू फोर्स लगाए तो फिर वो एक्सपांड होगा, इन दैट केस डेल्टा वी इज पॉजिटिव। एक्सपांशन होता है तो पॉजिटिव, कंप्रेशन होता है तो, हाँ बोलिए अभी नेक्स्ट। સર हाँ સર એટલે કોઈ બી ઓબ્જેક્ટ આમ પહેલેથી ડિફોર્મ હોય અને એને આપણે રીસ્ટોર કરવા ફોર્સ લગાવીએ તો એટલે આમ ફોર્મ્યુલા તો સેમ જ લાગે ને, ખાલી कौन पूछे પ્લસ थे, થી या माइनस થી? कौन पूछे थे? સર વ્રજ। मेरे को एक ऐसा डाउट आया है कि कोई ऑब्जेक्ट ऑलरेडी डिफॉर्म है तो इसको रिस्टोर करवाने के लिए फोर्स लगाएंगे तो फिर वो डिफॉर्मिंग फोर्स का माइनस होगा ना। रिस्टोरिंग फोर्स हम लगाते हैं, वो तो खुद लगाता है ऑब्जेक्ट, और जिसके पास होगा वो इलास्टिक Yes, होगा, और sir. जिसके पास नहीं होगा वो डायमीटर नहीं, शिफ्टिंग था वो। એવા આગળ જવા દે, હજી થોડું તો x2 x જ રહેશે, એમાં શિફ્ટિંગ ત્યાં બતાવ્યું છે, એનું ટચ થઈ ગયું છે એટલે કદાચ ત્યાંથી આગળ જતું રહ્યું હોત તો વધારે ફોર્સ લગાવી દીધું હોત તો ઇટ્સ નોટ ડાયામીટર, ડાયામીટર જેટલું જ તારે ચેન્જ થોડી કરાય, તો ગમે એટલું કરાય, અહીંથી અહીં બી લાવી દેતું તો બી x નું x જ રહે, એનું નામ x છે, ઇટ્સ નોટ ડાયામીટર। ના થાય, you pretend some answer કે તમે ફિક્સ કરી દો છો, આ છે અહીંની જગ્યાએ અહીં પહોંચી ગયું હોય તો અહીંયાથી અહીંયા x આવે તો ડાયામીટર થાય, કે આપણને થોડી ખબર છે કે ડાયામીટર જેટલું ફોર્સ લગાવવા। સર તેમાં બ્રેથ એરિયા તો હોય ને, અને રેન્डम शेप हो तो इन्हें एरिया अपन खबर ना हो, बट इट विल शेप तो चेंज था, रैंडम में से कुछ और रैंडम होगा, बट होगा तो सही। कोई સર पूछू तो कहीं, સર बोलिए यश भाई। अब वो एक डेफिनेशन लगाई दो પછી તમે મને डाउट પૂછજો, हाँ શું થયું છે, ત્યાં સુધી તો પહોંચી જશે, 2% સુધી ચાલી જશે। It's like that 9:15 to 11:50 में 12th में क्लास होता है, तभी ऑलरेडी वर्किंग होता है, फिर 11:30 को सीधा यहाँ पे हो जाता है तो 15 मिनट। अब એટલું ફાસ્ટ ચાર્જિંગ હજી આવ્યું નથી, 64 વોટ આવ્યું છે, તેનાથી વધારે નથી આવ્યું, તો એ ત્યાં જેટલું થવું હવે એટલા પરથી આખું ચાલશે, આના પછી બીજા 2 ક્લાસ કરશે, એટલે જ આવો રાખો છે। इक्विवेलेंट કહેવાય, ऑलमोस्ट इक्वल। चलिए हो गया, लिखिए आप नेक्स्ट क्वांटिटी स्ट्रेस,
ये स्ट्रेस आपको एग्जाम के टाइम आता है वो नहीं है, જેને આવતો હોય ને ઘણા એવા હોય કશું ફરક જ ના પડતો આવે કે હા ન બી આવડતું હોય ને બી ના પડે, આમ બી નહીં આવડવાનું. બે જણાને કોઈ ફરક ના પડે, આઈધર એને બધું આવડતું હોય, આઈધર તું આવી જાય છે, તું એ કેટેગરીમાં આવી જઈશ, બધું આવડતું હશે એમાં. યસ સ્ટ્રેસ लिखिए आप. यस दिस इज सेकंड. स्ट्रेन और उसके टाइप हो गए, अभी स्ट्रेस और उसके टाइप आज तो नहीं होगा, लेकिन आज डेफिनेशन करके जितना होगा उतना करवाओ. स्ट्रेस सिग्मा થી ડિનોટ કરાય, આ સિમ્બોલ ને આ તો તમને ખબર છે, હવે તમે પેલી ડેન્સિટી માં ભણ્યા હશો. બધામાં ના નહીં કહેવાનું, આ તો 7th ચેપ્ટર માં જ ભણાવ્યું છે. લિનિયર માસ ડેન્સિટી, સરફેસ સરફેસ માસ ડેન્સિટી અને વોલ્યુમ. આ સરફેસ વાળું છે, બહુ ટાઈમ થયો. लिखिए definition. It is restoring force, it is restoring force per unit area. It is restoring force per unit area. तो स्ट्रेस का फॉर्मूला हमने लिखा कि स्ट्रेस सिग्मा इज restoring force, that is F per unit. हम तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है 50, ठीक है. यूनिट क्या बन जाएगा? फोर्स इज